हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है सिंपल एंड यूनिक किचन में। मेरा नाम है शालिनी। आज मैं बिहार की फेमस डिश ठेकुआ बनाऊंगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए ठेकुआ बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए 150 ग्राम गेहूं का आटा, 75 ग्राम शक्कर, सॉफ्ट पाउडर, देसी घी, कद्दूकस किया हुआ नारियल, इलायची पाउडर, 50 ml पानी और डीप फ्राई के लिए ऑयल की जरूरत है। सबसे पहले हम एक पैन गैस पे रखेंगे। इसमें हम पानी डालेंगे और इसमें शक्कर को मिक्स कर देंगे। शक्कर को अच्छे से पानी में मेल्ट होने देंगे, एकदम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। बस इतना ही पकाना होता है कि शक्कर हमारी पानी में अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए हमारी शक्कर जो है पानी में मेल्ट हो गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम एक बाउल में आटा निकालेंगे। इसमें हम कद्दूकस किया हुआ नारियल डालेंगे और इलायची पाउडर मिक्स कर देंगे। सॉफ्ट पाउडर को हाथ में लेते हुए थोड़ा सा और क्रश करते हुए इसमें डालेंगे और इसमें 2 स्पून अप्रॉक्स घी डालेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से आटे में सब चीज अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी सब चीजें जो अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें पानी, जो हमने शक्कर वाला पानी बनाया था, उसे लेते हुए इसका आटा जो है वो गूंथ कर तैयार करेंगे। इसका आटा जो है हम थोड़ा टाइट गूंथ कर तैयार करते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट नहीं रहने देते, एकदम टाइट जो है वो गूंथ कर तैयार करते हैं। इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए इसका आटा गूंथ कर तैयार करेंगे। ये आप वीडियो में भी देख सकते हैं हमने किस तरीके से इसका आटा जो है वो गूंथ कर तैयार किया है। ये देखिए हमारा इसका आटा जो है बिल्कुल एकदम गूंथ कर तैयार हो गया है। अब हम इधर डीप फ्राई के लिए ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे। जब तक ऑयल गरम हो रहा है हम इसको शेप देते हुए इसके ठेकुआ बनाकर तैयार करते हैं। पहले हम थोड़ा सा पार्ट लेते हुए इसे गोल करते हुए, हमने यहाँ पे कद्दूकस करने वाली मशीन ली है, उस पर हम इसे प्रेस करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं और ये इसकी शेप आई है। वैसे ठेकुआ बनाने की बाजार में मशीन आती है लकड़ी की, उससे आप बना सकते हैं। लेकिन जैसे अगर घर पे अवेलेबल ना हो मशीन तो आप इससे भी बना सकते हैं। हमने इसी तरीके से दूसरा, इस पे भी हमने ऐसे ही प्रेस करते हुए अच्छे से इसे शेप देते हुए बनाया है। आप भी किसी भी मशीन पे ऐसे बना सकते हैं। मेन ठेकुआ की मशीन आती है, अगर आपके पास वो अवेलेबल हो तो आप उस पे बना लें, लेकिन अगर अवेलेबल नहीं है तो आप ऐसे भी इसे शेप देते हुए बना सकते हैं। यहाँ पे ऑयल जो है वो तेज गरम हो गया है। अब हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे। हम ठेकुआ को तेज गरम ऑयल में ही डीप फ्राई करते हैं, लेकिन फिर हम सिम गैस करके इन्हें डीप फ्राई करते हैं। तेज गरम ऑयल में डालने के बाद सिम गैस करके डीप फ्राई करते हैं। इससे ये अंदर तक क्रिस्पी बन के आते हैं और खाने में बहुत क्रिस्पी लगते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। बिहार की तो ये फेमस रेसिपी है, हर कोई इसे अपने घर पे बनाता है। आप भी इसे ट्राई करें। ये बहुत सिंपल भी होती है और बहुत जल्दी बनती है और खाने में टेस्टी लगती है। ये बिल्कुल बिस्किट की तरह, कुकीज की तरह लगती है। ये देखिए हमारे डीप फ्राई हो गए, गोल्डन ब्राउन हो गए। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम बाकी बचे ठेकुआ भी डीप फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल ये कुकीज की तरह लगते हैं। आप इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। आप इसे घर पे जरूर ट्राई करें, आपको जरूर पसंद आएंगे। हम सारे ठेकुआ इसी तरीके से डीप फ्राई करके प्लेट में निकाल लेंगे और ये हमारे ठेकुआ बनके तैयार है। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। उम्मीद करती हूँ रेसिपी पसंद आई होगी। अपनी राय नीचे कमेंट्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन को प्रेस करें। धन्यवाद।